channel, and if you're new here, welcome to my channel. So yeah, I'm very sorry कि हम इतने दिन बाद आए, but actually I was मजबूर क्योंकि there was a lot of things going on in my personal life and in my professional life, so I had to manage all those things. तो इसीलिए थोड़ा वीडियो में टाइम लग गया, but इस व्लॉग में आप देखने वाले हो कि हम हरिद्वार कैसे गए, वहाँ क्या क्या एंजॉय किए, और सरप्राइजिंगली सब चीज मैनेज हो गया था हरिद्वार जाने के लिए, बट एग्जामिनेशन बीच में आ गया ऐसे तलवार लेके. सो सब कुछ मैनेज करके फिर भी हम आप लोगों के लिए व्लॉग बनाया, तो प्लीज डू चेक इट आउट. एंड या, लाइक दिस वीडियो इफ यू लाइक इट, कमेंट डाउन बिलो व्हाट यू वांट मी टू डू नेक्स्ट, एंड सब्सक्राइब माय चैनल, एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द नोटिफिकेशन बेल सो दैट यू गेट ऑल द अपडेट्स ऑफ माय अपकमिंग वीडियोस. सो या, अभी आने वाले क्लिप में बहुत ही भद्दे लगने वाले हैं क्योंकि हम जस्ट उतरे थे ट्रेन से एंड हम लोग गए थे गंगा देखने. सो इग्नोर करना वो वाला लुक, ओके? चलो. So I'm presently at Haridwar right now, and the weather is so amazing, and there is so much cloud, मतलब बारिश पड़ने वाला है. और ignore my look, the water, oh my god, I'll show you, wait. Ooh. See the flow, guys. Wait. Okay. See. Can you see the flow? Okay, I'll show you from here. Can you see the flow? Oh my god. We are in Haridwar. यार भयानक यार, मज़ा आ गया देख के. और नहाने का इतना ही जगह है, इधर वो बैरियर क्रिएट कर दिया गया है. यार कैसे वहाँ पे पानी उछल रहा है. And my parents and my दीदी जीजू out here. This view is so amazing. यहाँ पे मस्त बैठो, मतलब बैठो नहीं, खड़े रहो, और मौसम भी हमारा साथ दे रही है. वाओ. वहाँ पे देखो, वहाँ पे अरे सबको इधर देखिए. अरे वो आईफोन है, वाटर प्रूफ है. सब पोज दो, इसी से फोटो निकाल लेंगे. वीडियो है. देखो उसका फोटो था, वीडियो है. बारिश को ऐसे सब ऐसे करो, ऐसे ऊपर से ऐसे. तो गाइज आई क्विकली गॉट रेडी, और आई हैव अप्लाइड मस्कारा, लिपस्टिक, और अभी हम लोग जा रहे हैं लंच करने, और हमारा हो चुका है हरिद्वार गंगा स्नान. सो या, लेट्स गो एंड हैव आवर लंच. गाइज, सो आई एम इन माय रूम राइट नाउ, मतलब आई एम इन अ डिफरेंट रूम, और वी वेंट टू ईट समथिंग, एंड मम्मी पापा कुछ खाएं, और उसमें से थोड़ा सा हम भी खाएं, बट यू नो मज़ा नहीं आया क्योंकि ब्रेकफास्ट भी वही सब हुआ था, और मेरा मन नहीं किया कुछ खाने का. तो हम बोले ठीक है, चलते हैं कोई और रेस्टोरेंट ट्राई करते हैं. बट मेरा जो है ना, आई हैव OCD, ओके? तो जब ऐसा जिसको होगा उसको पता होगा, आई जस्ट हेट गंदगी, और अगर हमको गंदगी दिख जाता है या फिर कहीं पे भी, प्लीज़ यार गंदगी मत किया करो यार. मतलब हम खुद नहीं करना चाहते हैं, अब सबसे हमसे आपसे सबसे इनडायरेक्टली होता है, पर उस मैटर में हम नहीं बोलना चाह रहे हैं. हम ये बोल रहे हैं कि जैसे बारिश पड़ता है, फिर पूरा एकदम गंदा सा हो जाता है, ड्रेनेज सिस्टम पूरा ख़राब. तो हम ना, मेरा मन नहीं किया जाने का, तो हम बोले ठीक है तुम लोग जाओ. हाँ, मतलब दीदी और जीजू को, और मम्मी पापा उस रूम में रेस्ट कर रहे हैं और हम इस रूम में हैं. सो दे आर ब्रिंगिंग समथिंग टू ईट फॉर मी एंड फॉर देमसेल्व्स एज वेल. So yeah, let's see what will they bring. उसके बाद आपको अपडेट देते हैं. So guys, finally they found something Chinese, मतलब rather than छोला भटूरा and everything. So this was very tasty, and मतलब taste buds काफ़ी अच्छा हो गया था. This was Szechuan rice Manchurian, and it was so yum.
तो उसके बाद हम सब हरिद्वार में शाम का आरती देखने गए थे एंड बहुत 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 बारिश पड़ा था, तो हम लोग सब ऐसे रेनकोट टाइप्स ऐसे पन्नी पहने थे और हम भी पहने थे, ये देखो दिस इज़ मी, और एक नहीं दो पहने थे, या दो। उसके बाद हम लोग ने काफ़ी फ़ोटो खिंचाया और फिर काफ़ी मज़ा किया और द आरती वो सो टेम्पटिंग, बहुत अच्छा लगा लिटरली। तो गाइज वी आर ऑलमोस्ट एग्जॉस्टेड एंड हियर इज माय जीजा जी। एक फोकस हट गया। तो अभी वी आर इन मार्केट और हम लोग थोड़ा बहुत कुछ देख रहे हैं और आपको दिखाते हैं क्या क्या। ठीक है, देखिए जरा इधर। And I have nothing makeup on my face right now. I just have a little blush because my face is really sensitive and nothing suits me. We are buying stuffs from here. और हम लोग और प्रोसीड कर रहे हैं देखने के लिए कि क्या क्या है क्या क्या नहीं है। एंड जो भी शॉपिंग करेंगे आपको दिखाते हैं। ज़्यादा कुछ करेंगे नहीं क्योंकि सब चीज़ कॉमन है, पर ठीक है जो भी करेंगे आपको दिखाएंगे। तो हम हैं यहाँ पंडित जी पूरी वाले के पास और यहाँ पे खाना बहुत ही स्वादिष्ट है, हम लोग यहीं से खाते हैं। तो अभी हम लोग कुछ पैक कराएंगे, आई मीन मम्मी के लिए आलू पराठा। लेट्स सी इफ आई ईट समथिंग, यू कैन सी द इंटीरियर एज वेल। लेट मी शो यू इन डिटेल। ओके, दिस इज द इंटीरियर। हाँ, वो ऑर्डर कर रहा है। And yeah, you can come here with your family. So guys, these are the only things which I've got. This is a multicolored, what do we call it? This is the multicolored earring. I mean jhumkas, I love it. Then I have this cute bottle key ring. Then I have this slime. मतलब mostly सब चीज़ सेम ही था, तो लेने का कोई मतलब बनता नहीं था। And if you want to see me, this is me. Ignore the background and everything. Yay! This was my look. You guys have already seen it in the thumbnail. So yeah guys, that is it for our one day stay at Haridwar. We did enjoy it a lot and drank a lot of tea in the rainy weather. And yeah, now we are moving ahead to our next destination, and if you know where we are going, then comment down below. Also, the next vlog is coming really soon, and it is indeed the fun vlog. So yeah, stay tuned for that. Until then, bye bye. See you in my next one.